वेलकम टू माय चैनल एएस रिपेयरिंग तक। डियर फ्रेंड, आज हम यह एक बूफर जो है लोकल वाला, इसमें साउंड का समस्या आ रहा था, तो इसे रिपेयर करेंगे और समझेंगे। तो देखिए, जैसा कि इसमें जो है हमिंग के साथ में साउंड एकदम दबा दबा सा आ रहा था, तो हमने इसे जब खोल करके चेक किया तो हमें कुछ इसमें ख़ास समस्या नहीं मिला। लेकिन फिर भी हम ये दोनों फ़िल्टर को चेक किए और दोनों फ़िल्टर को चेंज भी किए, ठीक है, ताकि इसका जो हमिंग का साउंड जो बन रहा था वह दब सके। और उसके बाद भी जब यह नहीं दबा तो हमने ट्रांसफार्मर को भी बदल के देखा, फिर भी इसका साउंड में जो हमिंग आ रहा था वह नहीं दब रहा था, ठीक है। तो हमने इसके तीनों आईसी को भी चेंज कर दिया, ठीक है, फिर भी इसका साउंड में कोई परिवर्तन नहीं आया, क्योंकि इसके यह जो फ्रंट पैनल में लगे हुए वॉल्यूम के कारण से वह हमिंग बन रहा था और इसका साउंड जो है खुल के नहीं आ रहा था, पूरा दबा हुआ था। साउंड हालांकि दे रहे थे लेकिन दबा हुआ था। तो ये देख सकते हैं, इसमें जो है 100K का यह टोन जो एम्पली वगैरह में लगाया जाता है, उसी को कस्टमर ने किसी के पास से लगवा लिया था, जिसकी वजह से इसमें ऑडियो जो है शॉर्ट हो रहे थे, ठीक है। तो हमने इस प्रकार की इस टोन को लगाने के लिए सोचा, यह फिर इसको ना लगा करके एक हमारे पास 100K का जो डबल टोन वाला जो टोन होता है, ये इस प्रकार से देख सकते हैं, इसे हमने लगाया, ठीक है। इसे लगाने के बाद हमने देखा कि इसका साउंड जो है प्रॉपर तरीक़ा से काम कर रहा है, अच्छी तरीक़ा से, और इसका जो दबा हुआ साउंड था वह भी खोल करके आ गया, ठीक है। तो आप भी कुछ इस प्रकार से, अगर आपके पास समस्या आए साउंड दबा हुआ और हमिंग वाला, तो इसमें सप्लाई और ट्रांसफार्मर वगैरह का कुछ प्रॉब्लम नहीं होता है, और आईसीस के कुछ कारण होते हैं, लेकिन 100% कारण इस बूफर में हमें यह वॉल्यूम का मिला। और हमने जब इस वॉल्यूम को चेंज किया तो यह ओके हो चुका है इसका साउंड, ठीक है। तो इस प्रकार से छोटा सा समस्या भी थोड़ा सा माथा घुमा देता है अगर पकड़ में ना आए उस स्थिति में, ठीक है। तो यह ठीक हो चुके हैं अभी। आप भी इस प्रकार के प्रॉब्लम को डायरेक्ट इस फ्रंट पैनल तक के शॉर्टिंग वगैरह को देखकर ठीक कर सकते हैं। यही हमारे इस वीडियो को बनाने का मकसद है। अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।